जब पूरी दुनिया गहरी नींद में होती है, उस वक्त अगर तुम जागकर अपने सपनों पर काम कर रहे हो, तो यकीन मानो तुम उस भीड़ से अलग हो जो सिर्फ किस्मत का इंतजार करती है। सुबह की ठंडी हवा, सन्नाटा और तुम्हारे अंदर जलती वो आग, ये सब मिलकर तुम्हें वहां पहुंचाते हैं जहां सिर्फ कुछ लोग पहुंचते हैं। हर अलार्म जो बजता है वो सिर्फ आवाज नहीं है, वो एक मौका है खुद को साबित करने का। तो आज से शुरुआत करो, देर नहीं है। उठो, बढ़ो और अपने आप को उस मुकाम तक ले जाओ जहां से तुम खुद पर गर्व कर सको। ऐसे ही मोटिवेशन के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।